the fragrance of flowers blow in the direction of wind, but the goodness of people blow in all directions. Good morning to all, one and all present here in this conference hall. Respected Sri Vinay Kumar Lal Ji, Vice Chairman, LMC DAB Public School, Gumla. Sir, you are most welcome to our school on the Foundation Day of Arya Samaj Council. Honorable Sri M.K. Sinha Sir, Assistant Regional Director, Jharkhand Jan B. Come Principal D.U. Public School, Hehag. Sir, you are cordially welcome to our school. Most respected LMC members, C.S.K. Sahi Ji, Madam Sarendri Madam, Dev Sagar Ji, all the dignitaries, the LMC members, you are most welcome to our school on this occasion. My principal colleagues, Sri Rakesh Sinha Ji, Principal DAB Bhavanathpur, Sri Rakesh Kumar Sharma Ji, Principal DAB Sindega, Sri B.P. Rai Ji, Principal DAB Khelari, Sri A.K. Mishra Ji, Principal DAB Silli, Sri A.K. Chobe Ji, Principal DAB Gadhwa, Sri Tanmay Banaji Ji, Principal DAB Gundu, Sri Vivekanand Ghos Ji, Principal DAB Silli, Prasant Ranjan Ji, In Charge Principal DAB Latehar. All my colleagues are heartily welcome to our school. The parents who come over here, the teachers of different schools, my dear colleagues and my dear students, you all are welcome to our program, the Foundation of Arya Samaj Council. It gives me immense pleasure and privilege to announce one thing, that our ARO sir, just few days back, trusted us to organize a special hawan on the occasion of the foundation of DAB Arya Samaj Council in our school. His trust gives me a lot of pleasure that yes, we could stand by this and to organize this program in a wholehearted manner. Yeah.
kindly come on the stage and confer these, give these sashes to the student. Sai Sarita, please come, sir. So these are the three students, those who have been chosen. Gananayak, Neil Mishra. Sachiv of Arya Samaj Council. All the students are from standard 7-8. So they are going to take the flag of Arya Samaj further. Sahasachiv Disha Tiwari. And jo Arya Samaj ke niyam hai, 10 niyam, unka palan karna hai. Jaise सब सत्य विद्या और जो पदार्थ विद्या से जाने जाते हैं उन सब का आदिमूल परमेश्वर है ईश्वर सच्चिदानंद स्वरूप निराकार सर्वशक्तिमान न्यायकारी दयालु अजन्मा अनंत निर्विकार अनादि अनुपम सर्वधार सर्वेश्वर सर्वव्यापक सर्वयामी अजर अमर अभय नित्य पवित्र और सृष्टि करता है उसी की गुजरात के काठियावाड़ में मोरबी नाम की एक रियासत थी। इसी रियासत में टंकारा नामक एक गांव था कि तभी उनकी नजर कुछ चूहों पर पड़ी। अरे ये चूहे किधर से आ गए और ये तो शिपमेंट की तरफ ही बढ़ रहे हैं। चूहों, शिवजी पर उत्पात मचा रहे हो, उन पर गंदगी फैला रहे हो। अभी शिवजी त्रिशूल लिए प्रकट होंगे। प्रिंसिपल
इसलिए ये भी पब्लिक स्कूल कॉलेज को हमारे डीएवी गुमला डीएवी सिंधेगा से आए हमारे साथी शिक्षक एवं प्यारे बच्चों, आज आपने एक महायज्ञ में शामिल हुआ, हम सब ने मिलकर के यज्ञ किया और आज जो बच्चों ने प्रदर्शन किया बिल्कुल काबिले तारीफ है। खास करके जब बच्चे देवी अंतिम गा रही थी और टेक्नोलॉजी फेल हो गया, लेकिन बच्चियों ने हिम्मत नहीं हारी और अपनी जारी रखी, उसके लिए खास करके तालियां। और बच्चे ने 15 मिनट के स्क्रिप्ट के द्वारा दिखाया स्वामी दयानंद सरस्वती जी के जीवनी। आपने देखा कि स्वामी दयानंद सरस्वती जी जब महाशिवरात्रि के दिन अपने पिताजी के साथ मंदिर में शिव की आराधना कर रहे थे सबों के साथ, जब उन्होंने ये देखा कि चूहे उत्पात मचा रहे हैं, चूहे उनके ऑफरिंग को खा रहे हैं, तो उनके दिमाग में आई बात कि यदि ये अपनी रक्षा नहीं कर सकते तो हमारी क्या रक्षा करेंगे। और उन्होंने ये मूर्ति पूजा से हट करके उन्होंने कंकर में भगवान की बात बताया। और अगर उनके जीवन को आप 3 भागों में बांट सकते हैं, 1824 में उनका जन्म हुआ, 21 साल तक वो घर में रहे, मतलब 1845 तक वो घर में रहे, वो 14 साल की उम्र में अध्यात्म और ज्ञान से लगा हुआ जब उनका यज्ञ उपवीत हुआ, और बाकी 21 साल के बाद 20 साल तक वो जन्म मृत्यु और सच्चे शिव की खोज में घूमते रहे। आपने देखा स्वामी संपूर्णानंद जी से मिले, उसके बाद अपने जो मेन गुरु उनके स्वामी ब्रजानंद जी से मिले और वहाँ उन्होंने योग के बारे में, वेद के बारे में, व्याकरण के बारे में उन्होंने पढ़ा। और जब गुरुदक्षिणा के रूप में वो लौंग लेके गए तो उन्होंने कहा कि आप पूरे भारतवर्ष में पूरी दुनिया को, जो वेद को भूल रहे हैं उनको वैदिक धर्म के बारे में, वेद के महत्ता के बारे में बताएं। लोग जो पाखंड की तरफ, अंधविश्वास की तरफ जो बढ़ रहे हैं, जो कर्मकांड की तरफ बढ़ रहे हैं, उनसे उससे ऊपर हट कर करके वो जो एनर्जी और जो पैसे खर्च कर रहे हैं अनुष्ठान में, वो मानव कल्याण में लगाए। और उन्होंने ऐसा ही किया। उसके बाद जीवन भर आजीवन उन्होंने वैदिक धर्म का प्रचार किया।